तो हेलो दोस्तों, आज हम हैं C2 में और मैं यहाँ पे रोल करने वाला हूँ। तो देखते हैं मेरा क्या आएगा। सोपी उपी फ्रूट निकलेगा, गारंटी ले लो। चलो तो रोल करते हैं। ये मैंने करा रैंडम अनस्टोर और ये क्लिक। ओपी फ्रूट आएगा, देख लेना। बोला था ना गाइस, ओपी फ्रूट आया। लाइटिंग निकल चुका है, तो लाइक कर देना इसके लिए। और अगर मैं C2 में वीडियो बनाऊँ तो मेरे कमेंट में बताना। और C2 में मेरे को टीटी की लेनी चाहिए क्या नहीं लेनी।